Assalamu alaikum, it's my channel Smart Medical Study. My name is Areej Fatima, and in this lecture of therapeutic exercises we will discuss the exercise progression in the rotator cuff repair. इसमें क्या होता है, फर्स्ट एक्सरसाइज प्रोग्रेशन में हम देखेंगे रिगार्डनेस ऑफ वेदर ए पेशेंट अंडरगोज ए रोटेटर कफ रिपेयर ऑन एन इम्पेयरमेंट और आउट पेशेंट बेसिस कंटेक्ट विद अ थेरापिस्ट फॉर एक्सरसाइज इंस्ट्रक्शंस आफ्टर सर्जरी इज यूजली लिमिट टू ए फ्यू विजिट्स। जब हम कंटेक्ट करते हैं आफ्टर ए सर्जरी विद द थेरापिस्ट के कौन कौन सी एक्सरसाइज इंटरवेंशन होनी चाहिए, तो वो विजिट जो हैं वो there are limited visits. Therefore, emphasis of a therapist interaction with the patient must be placed on the patient education for an effective and safe home based exercise program. Patient की education and उसको जो है वो guide करना कि home based exercise program क्या होंगे. This is very effective. Precautions specific to the particular type or rotator tear or surgical procedure are also noted. एक्सरसाइज के अंदर हमारे पास 3 फेज होंगे, मैक्सिमम प्रोटेक्शन फेज, मॉडरेट एंड द मिनिमम प्रोटेक्शन फेज। मैक्सिमम प्रोटेक्शन फेज जो कि आफ्टर सर्जरी ही स्टार्ट हो जाता है, उसके अंदर क्या क्या होगा। प्रायोरिटीज़ ड्यूरिंग द इनिशियल फेज ऑफ रिहेबिलिटेशन आर टू प्रोटेक्ट द रिपेयर टेंडन। हमने उस जो रिपेयर हो रहा है टेंडन उसको प्रोटेक्ट करना है, विच इज़ एट इट्स वीकेस्ट अप्रॉक्सीमेटली 3 वीक्स आफ्टर रिपेयर, वो जो है वो वीकेस्ट होगा। एंड टू प्रिवेंट द पोटेंशियल एडवर्स इफेक्ट ऑफ इमोबिलाइजेशन। फॉर ऑलमोस्ट ऑल पेशेंट्स इमोबिलाइजेशन डिवाइस इज रिमूव्ड फॉर ब्रीफ सेशन ऑफ पैसिव और असिस्टेड रेंज ऑफ मोशन में हम जो है इमोबिलाइजेशन डिवाइस को रिमूव कर देंगे ड्यूरिंग दिस सेशन विद इन प्रोटेक्टेड एंड कंफर्टेबल रेंजेस ड्यूरिंग द फर्स्ट फ्यू डेज आफ्टर सर्जरी। अगर हमने कोई एक्सरसाइज करवानी है या पेशेंट की मूवमेंट करवानी है तो इमोबिलाइजर्स और इमोबिलाइजेशन डिवाइसेस रिमूव कर देंगे। मैक्सिमम प्रोटेक्शन फेस एक्सटेंड फॉर 3 to 4 वीक्स आफ्टर ए आर्थोस्कोपिक और मिनी ओपन रिपेयर ऑफ स्मॉल और मीडियम टेयर्स टू लॉन्ग एज 6 to 8 वीक्स तक, 3 to 4 वीक्स टू 6 to 8 वीक्स तक रहेगा आफ्टर रिपेयर ऑफ द लार्ज और मैसिव टेयर्स। आफ्टर एन आर्थोस्कोपिक रिपेयर ऑफ ए स्मॉल और मीडियम टेयर, जब वो रिपेयर हो जाएंगे, एवरी एफर्ट इट्स made to attain nearly full passive shoulder range of motion। हमारा जो है वो गोल होगा particularly elevation and external rotation। कब तक? 6 to 8 weeks post operatively। goals and interventions की बात की जाए तो following goals and interventions are initiated during maximum protection phase। फर्स्ट जो गोल होगा वो हमारा control pain and inflammation, periodic cryotherapy, arm support फॉर कंफर्ट, शोल्डर रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस हम करवाएंगे इन द पेन इन टू कंट्रोल पेन एंड इन्फ्लेमेशन। ग्रेड 1 ऑस्किलेशन, यूज ऑफ मेडिकली प्रिस्क्राइब्ड मेडिकेशंस। नेक्स्ट जो होगा हमारे पास वो होगा प्रिवेंट द लॉस ऑफ मोबिलिटी ऑफ द एडजेसेंट रीजन्स, assisted range of motion of the elbow and also the cervical spine, wrist and the hand, active scapulo-thoracic elevation और depression and protection and retraction, ये हम करवाएंगे। prevent shoulder stiffness, shoulder stiffness को prevent करना है, थर्ड जो हमारा पॉइंट है। और restore the shoulder mobility। pendulum exercises typically the first post operative डे पे हम करवा सकते हैं, और व्हेन द इमोबिलाइजर में बी रिमूव्ड फॉर दी सर्जरी, या जब इमोबिलाइजर हम रिमूव करेंगे तो तब हम पेंडुलम एक्सरसाइजेस करवा सकते हैं। पैसिव रेंज ऑफ मोशन ऑफ द शोल्डर हम करवा सकते हैं विद इन द सेफ एंड पेन फ्री रेंजेस। इनिशियली परफॉर्म एक्सरसाइजेस इन द स्पाइन पोजिशन, बिगिन बोथ आर्म एलिवेशन एंड द एक्सटर्नल रोटेशन इन द प्लेन ऑफ स्कैपुला। सेल्फ असिस्टेड रेंज ऑफ मोशन यूजिंग द अपोजिट हैंड, हम सेल्फ असिस्टेड रेंज ऑफ मोशन पेशेंट को करवाएंगे और वेंट बाय द 1 to 2 वीक्स फॉर द पेशेंट्स with repair of small to medium tears and about 2 weeks later patient with repair of large tears, तो उसके लिए 2 weeks। Active control of shoulder with assistance as needed from the therapist or from the family। With patient laying spine, spine means his face is towards the roof। With patient laying spine, place the arm in the 90 degree or shoulder flexion if pain free। अगर तो पेन फ्री है तब आप करवाएंगे उसे। In this position effect of gravity on the shoulder musculature is minimum। This position is called the balance point position of the shoulder, क्योंकि इसमें ग्रेविटी का इफेक्ट क्या है, मिनिमम है, तो उसको हम क्या कहेंगे, बैलेंस पॉइंट पोजिशन ऑफ शोल्डर।
Active shoulder range of motion by the later part of this phase for small tears, and asymptomatic permit initially supine with the elbow flexed, progressing to the semi-reclining position with elbow less flexed. हम जो है उसकी फ्लेक्स एल्बो के अंदर और फिर सेमी रिक्लाइनिंग पोजीशन विद द एल्बो लेस फ्लेक्स्ड के अंदर प्रोग्रेशन भी करवा सकते हैं। प्रिकॉशंस क्या होंगी? यूज ओनली पैसिव नॉन असिस्टेड रेंज ऑफ मोशन फॉर 6 to 8 वीक्स फॉर रिपेयर ऑफ ए मैसिव कफ टेयर। मैसिव कफ टेयर के बाद जो है वो 6 to 8 वीक्स तक हम क्या करवाएंगे? ओनली पैसिव और नॉन असिस्टेड रेंज ऑफ मोशन, और आफ्टर ए ट्रेडिशनल ओपन रिपेयर विद डेल्टॉइड अगर डिटैचमेंट हुई है तब भी हम यही प्रोटोकॉल यूज़ करेंगे। फोर्थ पॉइंट जो हमारा है प्रिवेंट और करेक्ट पोस्चरल डेविएशन। ये हम हमेशा ही पढ़ते हैं कि पोस्चरल ट्रेनिंग एंड एक्सरसाइजेज टू फैसिलिटेट द प्रॉपर स्पाइनल अलाइनमेंट इज़ वेरी नेसेसरी एंड द शोल्डर रिट्रैक्शन। फिफ्थ जो पॉइंट है वो है डेवलप कंट्रोल ऑफ स्कैपुलोथोरैसिक स्टेबलाइजर। एक्टिव मूवमेंट ऑफ द स्कैपुला वो हम करवाएंगे सब मैक्सिमल आइसोमेट्रिक्स टू आइसोलेटेड स्कैपुलर मसल्स टू अवॉइड द एक्सटेंसिव टेंशन हमने अवॉइड करनी है इन द रिपेयर जियट मस्कुलेचर जहाँ पे रिपेयर हो रहा है। सी दैट द ऑपरेटेड आर्म इज पोल्टेड बट नॉट बेरिंग वेट बेरिंग नहीं करवानी है आपने मैक्सिमम प्रोटेक्शन फेज में। साइड लेंथ स्कैपुलर प्रोट्रैक्शन और रिट्रैक्शन टू फैसिलिटेट स्ट्रेटस एंटीरियर फंक्शन। 6 पॉइंट जो हमारा है प्रिवेंट इनहिबिशन एंड एट्रोफी ऑफ द जीएच मस्कुलेचर। इसमें हम क्या करवाएंगे? लो इंटेंसिटी एट्रोफी को प्रिवेंट करने के लिए और इनहिबिशन ऑफ द जीएच जॉइंट मस्कुलेचर के लिए हम लो इंटेंसिटी मसल सेटिंग एक्सरसाइजेस करवाएंगे अगेंस्ट द मिनिमल रेजिस्टेंस। कम से कम रेजिस्टेंस के अंदर सेटिंग एक्सरसाइजेज शुड नॉट प्रोवेक पेन। ये आपने जो है वो कंसीडर करना है कि आपको पेन नहीं होनी चाहिए इन द हीलिंग ऑफ टेंडन्स में। बिगिन एज अर्ली एज 1 to 3 वीक्स पोस्ट ऑपरेटिवली डिपेंड अपॉन द साइज ऑफ द टेयर एंड क्वालिटी ऑफ द रिपेयर। क्राइटेरिया टू प्रोग्रेस हमारा मैक्सिमम प्रोटेक्शन फेज में क्या होगा? क्राइटेरिया टू एडवांस टू द सेकंड फेज इंक्लूड a well-healed incision, minimal pain with assisted shoulder motions के साथ आपको minimum pain हो, and the progressive improvement in the range of motion भी हमारी improve हो रही हो। सेकंड जो चीज़ है हमारे पास वो है मॉडरेट प्रोटेक्शन फेज। इसमें हम क्या करेंगे? जो हमारा फोकस होगा ऑन द सेकंड फेज ऑफ रिहेबिलिटेशन इज टू डेवलप द न्यूरोमस्कुलर कंट्रोल स्ट्रेंथ एंड एंड्योरेंस ऑफ द शोल्डर while continuing to attain the full or nearly full pain free shoulder motions। आपने उस क्या करना है? अटेन करवानी है। emphasis is placed on developing control of scapulothoracic and the rotator cuff muscles। इसका प्रोग्रेशन सेकेंड फेज में मज़ीद इंक्रीज करेंगे हम। फॉर पेशेंट्स विद रिपेयर ऑफ स्मॉल और मीडियम टेयर अगर जिन पेशेंट में होगा दिस फेज बिगिन अराउंड 4 to 6 वीक्स से शुरू होगा पोस्ट ऑपरेटिवली एंड एक्सटेंड एंड एडिशनल 6 वीक्स तक जा सकता है। फॉर मोस्ट पेशेंट स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस हम इसमें करवाएंगे टिपिकली बिगिन अराउंड 8 वीक्स पोस्ट ऑपरेटिवली। दिस फेज में बिगिन एज लेट एज 12 वीक्स फॉर द पेशेंट विद रिपेयर ऑफ लार्ज और मैसिव टेयर के लिए 12 वीक्स में हम लेट 12 वीक्स में स्टार्ट करवाएंगे। गोल्स एंड इंटरवेंशन इन द सेकेंड फेज इज फॉलोइंग गोल्स एंड इंटरवेंशंस आर अप्रोप्रिएट ड्यूरिंग दिस फेज ऑफ रिहेबिलिटेशन। फर्स्ट जो हम रिस्टोर करेंगे कंप्लीट और फुल पेन फ्री पैसिव मोबिलिटी ऑफ द शोल्डर, self assisted range of motion with an end range hold by means of band exercises in single planes and in the diagonal or combined planes। add shoulder internal rotation extension beyond the neutral and the horizontal adduction। ये movements पेशेंट को करवाएंगे। mobilization of the incision side जहाँ पे सर्जरी हुई है उस साइड की मोबिलाइजेशन इफ़ वेल हील्ड अगर वहाँ पे हीलिंग हो चुकी है टू प्रिवेंट दी एडहेरेंस और एडहीजन्स ऑफ द स्कार। प्रिकॉशंस क्या होंगी? पैसिव स्ट्रेचिंग एंड ग्रेड 3 मोबिलाइजेशन मस्ट बी डन वेरी केयरफुली। आपने जो है वो पैसिव स्ट्रेचिंग और जो है ग्रेड 3 मोबिलाइजेशन को केयरफुली परफॉर्म करवाना है। विग्रस स्ट्रेचिंग नॉट सेफ फॉर 3 to 4 months के लिए जो है वो सेफ़ नहीं होगी हमारे पास। नीड फॉर द रिपेयर टेंडेंस टू हैव हील्ड क्योंकि वो जो टेंडेंस हैं जो कि सर्जिकल हमने उनको रिमूव किया है वहाँ पे क्या हो रही है? हीलिंग हो रही है। इंक्रीज स्ट्रेंथ and endurance and re-establish dynamic stability of the shoulder musculature।
इसमें हम देखेंगे एक्टिव रेंज ऑफ मोशन ऑफ द शोल्डर थ्रू ग्रेजुअली इंक्रीजिंग पेन फ्री रेंजेस। रेंज ऑफ मोशन करवाएंगे विद इन द पेन फ्री रेंजेस। कंटिन्यू टू हैव द पेशेंट परफॉर्म एक्टिव एलिवेशन ऑफ द आर्म इन द स्पाइन पोजीशन अंटिल द मोशन कैन बी इनिशिएटेड विदाउट फर्स्ट एलिवेशन ऑफ द स्कैपुला। आप जो है वो एलिवेशन ऑफ आर्म तो करवाएंगे स्पाइन पोजीशन में, बट जो है वो एलिवेशन ऑफ स्कैपुला विदाउट होनी चाहिए। Reinforce or strengthen the importance of maintaining an erect trunk during the exercises। आपने पोस्चर का भी ध्यान रखना है। Isometric and the dynamic strengthening to scapulothoracic muscles। फर्स्ट यूज अल्टरनेटिंग आइसोमेट्रिक्स इन दी नॉन वेट बेरिंग पोजिशंस। पहले आप नॉन वेट बेरिंग में करवाएंगे, देन प्रोग्रेस टू रिदमिक स्टेबलाइजेशन ड्यूरिंग दी लाइट अपर एक्सट्रीमिटी इन दी वेट बेरिंग activities। Submaximal multiple angle isometrics of the rotator cuff and other GH joint musculature against gradually increasing resistance। हमने अपनी increase करते जाना है resistance को भी। Dynamic strengthening and endurance training of GH musculature without pain free ranges against the light resistance such as the light grade or elastic tubing। एक्सरसाइजेस परफॉर्म करवाएंगे बिलो द लेवल ऑफ शोल्डर इफ़ पेन इज़ प्रोवोक। अगर पेन प्रोवोक कर रहा है तो बिलो द लेवल ऑफ शोल्डर एक्सरसाइजेस करवाएंगे विद एक्टिव मूवमेंट्स अबव शोल्डर हाइट्स। अपर एक्सट्रीमिटी ergometry और just below shoulder height against light resistance to increase the muscular endurance। इससे क्या होगा, muscular endurance increase होगी। use of involved upper extremity for the light functional activities। light functional activities का भी हम यूज़ करेंगे in the second phase of rehabilitation। criteria to transition to the final phase of rehabilitation and gradually return to the unrestricted activities include। हमारे पास क्या प्रोग्रेस आएगी सेकंड फेज ऑफ रिहेबिलिटेशन तक? फुल पेन फ्री पैसिव रेंज ऑफ मोशन पेशेंट अटेन कर लेगा। प्रोग्रेसिव इम्प्रूवमेंट ऑफ द शोल्डर स्ट्रेंथ एंड मस्कुलर एंड्योरेंस एंड द joint become the stable। next and the last phase is the minimum production phase or return to function phase। final phase usually begin no earlier than 12 to 16 weeks post operatively for patient with strong repairs। 12 to 16 weeks में हमारा ये फेज शुरू हो जाएगा। दिस फेज में कंटिन्यू 6 months और मोर डिपेंडिंग ऑन द पेशेंट एस्पेक्टिव एक्टिविटीज़। डिपेंड करता है कि पेशेंट कितनी तेज़ी से जो है वो रिकवर कर रहा है। ये फेज तब तक कंटिन्यू रहेगा। गोल्स एंड इंटरवेंशंस इस फेज में क्या होंगे? द गोल्स एंड इंटरवेंशन ड्यूरिंग दिस फाइनल फेज ऑफ रिहेबिलिटेशन और कंसिस्टेंट विद दोज प्रीवियसली डिस्कस फॉर द लेट स्टेज नॉन ऑपरेटिव मैनेजमेंट ऑफ द कफ disorders and for final phase of rehabilitation after the subacromial decompression। however, progression of activities after a cuff repair is more gradual and the time frame for adhering to the precaution is extended if full range of motion still has not been restored। अगर restore नहीं हो रही full range of motion by beginning of this phase, थर्ड फेज के बिगनिंग में ही include passive stretching of the GN musculature and the joint mobilization। then हम क्या करवाएंगे? stretching and the mobilization। passive stretching incorporate activities that move the arm into the increased range of motion such as gently swinging a golf club or the tennis racket if the movements are pain free। advanced task specific strengthening exercises activities dominate this phase of rehabilitation। patient are generally not allowed to be returned to high demand activities में patient को allow नहीं किया जाता for 6 months to 1 year post operatively depending on the patient level of comfort, strength and flexibility as well as demand of the desired activities। high demand activities patient को 1 year तक avoid किया जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे शोल्डर इंस्टेबिलिटी नॉन ऑपरेटिव मैनेजमेंट। दिस इज़ द एंड ऑफ माय लेक्चर। इसमें हमने एक्सरसाइज प्रोग्रेशन देखी, मिनिमम प्रोटेक्शन, मैक्सिमम प्रोटेक्शन एंड द मॉडरेट प्रोटेक्शन। दिस इज़ द एंड ऑफ माय लेक्चर। आई डेफिनेटली श्योर दैट यू एंजॉय दिस वीडियो।